हेलो दोस्तों, एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड आ गए। तो मैं बताऊँ आपको क्या करना है। आपको सबसे पहले आरआरबी भोपाल की साइट पर जाना है। आरआरबी भोपाल की साइट पर जाओगे तो आपको अलग से लिंक नहीं दिया गया है। तो आपको ये लिंक तो 26 तारीख को आई है, मतलब उनकी जो साइको टेस्ट है उस लिंक पे ही क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। ऐसा दिखाई देने के बाद आपके अपने रोल नंबर, वो रजिस्ट्रेशन नंबर डालने। तो अपने पास डेट ऑफ बर्थ डालनी है। जैसे मैंने डेट ऑफ बर्थ डाल दी तो अब आपको लॉगिन करना है। देखो जैसे ही मैंने लॉगिन किया तो ये मेरा सिंटी एंटीमेशन कार्ड आ गया। ये देखो मैं राजस्थान से हूँ, तो राजस्थान में अजमेर में मेरा सेंटर है। और सभी लोगों का 12 अगस्त को ही एग्ज़ाम है। मेरी 4th शिफ्ट में और टाइपिंग इंग्लिश चूज की मैंने। ये देख लो, पहली पारी 8:30 से 9:30 है और परीक्षा आरंभ 10 बजे से हो जाएगी। ये रिपोर्टिंग टाइम है। सेकंड का 11 बजे उपस्थित, 12 बजे गेट बंद और 12:30 पे स्टार्ट हो जाएगी। थर्ड 3 बजे स्टार्ट हो जाएगी और फोर्थ 5:30 बजे। तो देख लो मेरा 4th पारी में 12 अगस्त को अजमेर में। तो आप अब सभी जाकर देख सकते हो, जल्दी ही जाओ देख लो।